अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक और हर्ड दिखाऊंगा जिसको गुलाबन टापरी कहा जाता है। और मेरे बैक साइड पे आप देख रहे हैं चाचा ये जो हैं बुजुर्ग आ रहे हैं और ये अपने शौक लेकर आ रहे हैं, गोट्स लेकर आ रहे हैं। अब इनसे पूछते भी है कौन सी नस्ल है और इनके मुताबिक इनको क्या कहा जाता है। नस्ल तो ये गुलाबन टापरी है लेकिन इनकी जबान में क्या कहा जाता है और जनरली इसकी क्या मार्केट प्राइस है और इनकी क्या वेट है, इनका क्या मिल्किंग कैपेसिटी है और ये सारी डिटेल्स आप लेते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। अच्छा, ये कौन सी नस्ल है आपके पास और ये आपने कितने टाइम से रखी हुई है? गुलाबी टापरी ये हमारे 6-7 महीने शौक हुआ, लेके आए हैं। 6-7 महीने हुए आपको। अच्छा, इसका वजन कितना होता है इस बकरी का? इसका वजन होता है बस 15 से 20 किलो। 15 से 20 किलो। अच्छा, इसको गुलाबड़ी या गुलाबन टापरी क्यों कहा जाता है? इसलिए कि इसका कलर जो है ना, जी जी, गुलाबी है। गुलाबी है। टापरी के कान छोटे हैं। ठीक है। ये भी उसका जो कामोरी है, लाल जी जी, लाल कामोरी, वो ये नस्ल। अच्छा, वही नस्ल है लेकिन उसके कान तो लंबे हैं, उसके सींग भी अच्छे हैं। ये टापरी के हिसाब से है। जी जी। और वो लाल के हिसाब से बड़ी कामोरी। अच्छा, कामोरी के हिसाब से। अच्छा, ये बच्चे कितने देती हैं? ये बच्चे 2 भी देती है। ठीक है। एक दो भी देते। अच्छा, ये दूध में कैसी है? दूध कितना देती हैं? सही है। यानी अंदाजन कितना देती हैं दूध? अंदाजन बस होगा किलो तक होगा। 1 किलो। अच्छा, ये जो आपके पास 10 से 12 बकरियां खड़ी हैं, इसके अंदर सबसे अच्छी बकरी कौन सी होगी ताकि हमारे नए जो शौकीन है उनको पता लगे कि इसमें अच्छी की पहचान कैसी है और हल्की की पहचान कैसी है। अब इसमें से आप अपनी पसंद से एक अच्छी बकरी निकाल के दिखाएं ताकि हम अपने व्यूअर्स को दिखाएं कि असली जो गुलाबन टापरी है वो कैसे पहचानी जाती है। लाइए, ये वाली लाए। अच्छा, सबसे टॉप क्वालिटी की जो है ये। अच्छा, ये इसको आप क्यों अच्छी कह रहे हैं? इसमें क्या पॉइंट्स हैं जो आप इसको अच्छी कह रहे हैं? जी जी, ये मुंह और कान और इसका कलर जो है, जी जी, ये कलर अच्छा है। अच्छा, कलर अच्छा है। कलर कैसे जज करते हैं आप लोग? कलर कैसे जज करेंगे? ऐसे करेंगे, देखो अभी कामोरी का भी कलर है, इसका और कलर है। ठीक है। वो एक लस्सी होती है। लस्सी होती है। ठीक है। टिपके टिपके होते हैं यानी इसमें पॉइंट है। जब चलती है ना, जी जी, इसका मुंह थोड़ा ऊपर होगा। ऊपर होगा। एक होती है बकरी सीधी चलती है। जी जी। और जो शौक वाली होती है वो ऊपर चलते कान थोड़े ये ऐसे करते। अच्छा अच्छा, इनको आप थोड़ा सा चला के दिखाएं ताकि हम अपने व्यूअर्स को एक बार थोड़ा सा यूं यहाँ से चला के दिखाएं, यूं राउंड दिलाएं, इसको यूं राउंड दिलाएं। व्यूअर्स ये बता रहे हैं कि इनका जो सर है, यानी इनका जो सर है वो ऊपर होता है। अब आप देख सकते हैं जब ये चलेंगी तो इनका सर ऊपर ही होगा, किसी का सर नीचे नहीं होगा। जी जी। और ये जा रहा है ये बकरी। ठीक है, इनका सर ऊपर होता है। चलेगी ना। अच्छा, सर ऊपर। अगर किसी बकरी का सर नीचे है तो वो शौक में नहीं है। शौक में नहीं होगी। अच्छा अच्छा, इनको खुराक में आप लोग क्या क्या चीजें खिलाते हैं इन बकरियों को? वापिस ले आओ इधर। अच्छा, और पलड़ा भी खिलाते हैं। अच्छा, अगर ये बीमार वगैरह हो जाती हैं तो इनको आप लोग क्या वैक्सीनेशन खुद करते हैं, डॉक्टर्स मंगाते हैं, कैसे करते हैं इनकी वैक्सीन? डॉक्टर मंगाते हैं आप लोग, वैक्सीन करते हैं? करते हैं। अच्छा, इनमें बीमारियों की सैप कैसी होती है? अगर बीमार होती है जल्दी सही हो जाती हैं या ये टाइम लेती हैं? कि जैसे बड़ी बकरियां होती है कामोरी या गुलाबी, बीमार होती है तो बहुत टाइम लेती है रिकवर होने में? अच्छा, बीमार नहीं होती। वैक्सीन करते हैं। अच्छा, वैक्सीन करते हो आप, लेकिन वैसे ये बीमार नहीं होती इतनी। अच्छा, तो व्यूअर्स ये गुलाबी टापरी की कलेक्शन है, आज मैंने आपको दिखाई हूँ और ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत नस्ल है। और मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए नारेजो गोट फार्म यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आप लोग मुझे प्रिंस नारेजो के नाम से मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, उस पर आप लोग फॉलो कर सकते हैं। इंशाल्लाह फ्यूचर में कोशिश करेंगे आपको मजीद जितनी भी गोट ब्रीड्स हैं उनकी वीडियो सारी आपके साथ शेयर करें और उनकी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर सकें। सब दोस्त अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।